ज़्यादा गर्मी है और बहुत प्यास लगी हुई है, कहीं पानी नहीं मिल रहा पीने को। हाँ बिल्कुल सही कह रही हो तुम, बहुत गर्मी है, चलो कहीं चल के पानी पीते हैं, चलो चलते हैं। आजो आजो, बहुत बड़ा एक नहर है शायद ये, लेकिन यहाँ तो बहुत ज्यादा खतरनाक जानवर हैं। ऐसा ना हो कि अपनी जान से ही हाथ धो बैठे। यहाँ से पानी पीना तो खतरे से खाली नहीं है, चलो कहीं और देखते हैं। चलो आजो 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 आजो। वाओ, ये तो बहुत खूबसूरत तालाब है और इसमें स्नान भी बहुत मजे कर रहा है। चलो हम भी पीते हैं इधर से ही। नहीं नहीं नहीं, रुको रुको, ये भी गुस्सा कर रहा है। चलो कहीं और चलते हैं, कोई और जगह देखते हैं, आ जाओ। असली जगह तो अभी मिली है, शुक्र है, ये बहुत पुरसुकून जगह है। हम आराम से यहाँ से पानी पी सकते हैं। चलो मैंने पी लिया है, तुम भी अब पी लो, ताकि फिर हम चलें। बहुत अच्छी जगह है, पुरसुकून। हाँ मैंने भी पी लिया है पानी, शुक्र है। चलो अब हम चलते हैं। प्यारे बच्चों, अभी आपने देखा कि इन बेचारे परिंदों को गर्मी के मौसम में, शदीद गर्मी में पानी पीने के लिए क्या क्या करना पड़ता है। इसलिए हमें चाहिए कि हम इन परिंदों का ख्याल रखें, अपने घर की छत पे या सहन में छोटे बर्तन में सुबह शाम पानी भर के रखा करें, ताकि इनको पानी पीने के लिए इतनी मुश्किलात का सामना ना करना पड़े, और ये हमें दुआ दें। चलें आज से प्रॉमिस करें आप सब कि हम इन परिंदों का ख्याल रखेंगे।